चुटकी, ये देख मेरा सांता क्लॉस। अरे तेरा सांता क्लॉस तो बहुत सुंदर है। छोड़, मेरे सांता क्लॉस पर हाथ मत लगाना। चुटकी को सांता क्लॉस नहीं मिला, सांता क्लॉस नहीं मिला। दोस्तों, उस बच्चे ने मेरे बहन को बहुत रुलाया। अब तो मुझे ही कुछ करना होगा। मैं सोच रहा हूँ सांता क्लॉस बन के मेरे बहन को गिफ्ट दूं। चलो दोस्तों, फटाफट से सांता क्लॉस का कार बना लेता हूँ। दोस्तों, जब तक ये सांता क्लॉस का कार बन रहा है तब तक आप लोग इस वीडियो पर एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये देखो दोस्तों, आप लोगों के साथ बात करते करते सांता क्लॉस का कार बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब तो मैं सांता क्लॉस बन के मेरे बहन को बहुत सारा गिफ्ट दूंगा।